हाय गाइस, बहुत अच्छा एक और नई वीडियो के साथ। इस वीडियो में हम करने वाले हैं माइक्रोफोन साउंड टेस्ट बोट एयरडॉक 138 का। तो हम इसको अलग अलग सिनेरियो में टेस्ट करके देखेंगे कि इसकी माइक्रोफोन की साउंड कैसी होने वाली है। उसके बाद हम इसके बारे में बात करेंगे कि किसको लेना चाहिए। तो चलिए टेस्ट शुरू करते हैं। ओके, तो ये है साउंड जो आपको मिलेगा जब आप बाइक चला रहे हैं या साइकिल चला रहे हैं या विंडी सिचुएशन में। तो इस सिचुएशन में काफ़ी हवा लग रही है आपके माइक के ऊपर, तो आपकी आवाज़ थोड़ी सी क्लियर नहीं होगी। बैकग्राउंड की आवाज़ काफ़ी आ रही होगी। होपफुली आपकी आवाज़ क्लियर है कि लोगों को सुनाई दे पाए। तो ये है जो साउंड आपको मिलने वाला है जब आप बाइक चला रहे हैं और हेलमेट पहना हुआ है। अभी वाइजर खुला है तो आपको आवाज़ फिर भी थोड़ी बहुत क्लियर आ रही होगी, क्योंकि थोड़ी और हवा चल रही है। अभी मैं इसको बंद कर देता हूँ और बंद करते ही मेरी आवाज़ एको होनी चालू हो जाएगी। तो हेलमेट के अंदर ही जब एको होता है तो कई बार वो बहुत ही डिस्टर्बेंस वाला आवाज़ होता है, तो वो हमको अच्छे से सुनाई नहीं देता। तो होपफुली इसकी आवाज़ क्लियर है हेलमेट के अंदर। तो चलिए आप मॉल चलते हैं और बाकी टेस्ट वहाँ पे खत्म करते हैं। ओके, तो अब मॉल में हैं हम और माइक साउंड टेस्ट कर रहे हैं। यहाँ पे बहुत सारे लोग हैं, फूड कोर्ट में हुए हैं और गाने बज रहे हैं ऊपर और बहुत सारे लोग ऑर्डर दे रहे हैं। इवन स्टोर्स में से आवाज़ें आ रही है, किचन में से आवाज़ें आ रही हैं। तो होपफुली आपको मेरी आवाज़ क्लियरली सुनाई दे रही है। तो चलिए अब हम बाहर चलते हैं। बाहर जाके ट्रैफिक साउंड टेस्ट करके देखते हैं कि ट्रैफिक में इसका साउंड कैसे होने वाला है। ओके, तो अभी हम फिनिक्स मॉल के बाहर लाल बत्ती पे हैं। यहाँ पे बहुत सारा ट्रैफिक होता है, तो आपको बहुत सारा ट्रैफिक का साउंड सुनाई देगा, हॉर्न का साउंड सुनाई देगा। मेरी आवाज़ इतनी क्लियर आ रही है कि नहीं आ रही पता नहीं, क्योंकि एक तो मास्क पहना है, दूसरा इतनी आवाज़ में ट्रूली वायरलेस में से ज़्यादा अच्छे से आवाज़ नहीं आती। तो होपफुली आपको मेरी आवाज़ क्लियरली सुनाई देगी। ओके, तो मैं फिनिक्स मॉल के बाहर खड़ा हूँ। यहाँ बहुत हवा चल रही है, आपको मेरे बालों की हालत दिख रही होगी। तो इस सिचुएशन में हवा वाली सिचुएशन में आपको ऐसी आवाज़ आने वाली है। तो आपने वीडियो देख लिया, तो अब बात करते हैं कि ये ईयरफोन किसके लिए है। तो बाइक टेस्ट में बिना हेलमेट के इसमें काफ़ी हवा गया, हवा की आवाज़ आपको सुनाई दे रही थी। बट मेरी आवाज़ में मैं जो बोल रहा हूँ वो फिर भी आपको थोड़ा बहुत समझ आ रहा था। हेलमेट के अंदर हवा का प्रॉब्लम नहीं था, मेरी आवाज़ क्लियर थी, पर थोड़ा बहुत बैकग्राउंड साउंड और थोड़ा बहुत एको था। तो स्पेशली जब मैं वाइजर क्लोज करता हूँ तो एको काफ़ी है। तो एको को कम अगर करना है तो आपको अपना वॉल्यूम कम करना पड़ेगा। तो आप ज़ोर से ना बोले, अगर धीरे से बोले तो फिर आवाज़ ठीक रहेगी। ट्रैफिक टेस्ट में ट्रैफिक का पूरा आवाज़ आ रहा था, बहुत साफ था। ऐसे स्टेम डिज़ाइन का फ़ायदा ये है कि स्टेम में हमेशा माइक नीचे होता है। इधर इसमें इन्होंने ये सिर्फ बैटरी के लिए दिया है, माइक एक्चुअली ऊपर है। तो माइक एक्चुअली आवाज़ यहाँ से ले रहा है, यहाँ से लेने की जगह। अगर आपको जनरल यूज़ के लिए चाहिए तो फिर ठीक है, पर क्योंकि इसका बैटरी लाइफ भी सिर्फ 3 घंटे का है, 4 घंटे का नहीं। तो इस कंपैरिजन में और ईयरफोन है जो इससे ज़्यादा अच्छा काम करते हैं। तो मैं इसको माइक्रोफोन और इवन गाने सुनने के लिए भी इतना रिकमेंड नहीं करूँगा। अगर आपको किसी को गिफ्ट करना है और यही है तो फिर ठीक है, उसके अलावा मुझे ये इतना खास पसंद नहीं है। तो बस इतना ही इस वीडियो के लिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मैं आपसे दोबारा मिलता हूँ एक और नई वीडियो के साथ। बाय बाय।